हे गाइस, स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल में। एंड आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं, अगर आपको अपने Redmi Note 10s मोबाइल में साउंड की प्रॉब्लम देखने के लिए मिलती है, अगर आप अपने मोबाइल में किसी भी गेम को या फिर म्यूज़िक को या फिर किसी वीडियो को प्ले करते हैं और आपके मोबाइल में बिल्कुल भी साउंड नहीं आ रही है, तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि आप इस प्रॉब्लम को किस तरीके से फिक्स कर सकते हैं। अब दोस्तों, काफ़ी सारे लोग ये सोचने लगते हैं कि कहीं हमारे मोबाइल का जो स्पीकर है वो ख़राब तो नहीं हो गया, लेकिन आज की इस वीडियो में आपको बताऊँगा कि आप इस प्रॉब्लम को किस तरीके से फिक्स करेंगे। तो दोस्तों, बिना टाइम वेस्ट किए इस वीडियो को शुरू कर लेते हैं। हे गाइस, स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल में। एंड आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं, अगर आपको अपने Redmi Note 10s मोबाइल में साउंड की प्रॉब्लम देखने के लिए मिल रही है, आपका जो साउंड है वो वर्क नहीं कर रहा है, आपका जो स्पीकर है वो वर्क नहीं कर रहा है, तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि आप इस प्रॉब्लम को किस तरीके से फिक्स कर सकते हैं। तो सबसे पहले तो आपको अपने मोबाइल की सेटिंग्स को ओपन करना है। मोबाइल की सेटिंग्स को ओपन करने के बाद यहाँ पर थोड़ा नीचे आना है और यहाँ पे आपको एक ऑप्शन देखने के लिए मिल जाएगा साउंड एंड वाइब्रेशन का। आपको सिंपल से इस पर क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद सबसे पहले तो यहाँ पे मीडिया वगैरह है, इन सभी को आपको फुल कर देना है। तो यहाँ पे सभी चीज़ें आपको फुल कर देनी है। और काफ़ी सारे लोग क्या करते हैं, साइलेंट मोड को ऑन कर देते हैं, तो इसको आपको ऑफ़ कर देना है। और भी काफ़ी सारे ऑप्शंस हैं, जैसे कि ये वाला जो ऑप्शन है, अगर आप साइलेंट मोड पर ऑन नहीं करते, अगर आपने साइलेंट मोड जो है वो ऑन करके नहीं रखा है, फिर भी आपकी ये प्रॉब्लम आ रही है, जैसे कि साइलेंट मोड ऑफ़ है, अगर ये वाला ऑप्शन जो है वो अगर आपका ऑन रहता है तो देख सकते हैं साइलेंस मीडिया इन साइलेंट मोड, यानी अगर आप गेम, म्यूज़िक, वीडियोज़ या फिर अदर ऐप्स को यूज़ करेंगे तो उनमें कोई भी साउंड आपको देखने के लिए नहीं मिलेगा। फिर भी आपको ये प्रॉब्लम हो सकती है, आप सोचेंगे कि मेरे मोबाइल में जो है वो साउंड की प्रॉब्लम आ चुकी है, स्पीकर तो ख़राब नहीं हो गया, आप ये भी सोच सकते हैं। तो अगर आपके में ये वाला जो ऑप्शन है अगर इनेबल होता है तो आप इसे भी डिसेबल कर दें। तो यहाँ पे सभी सेटिंग्स आप देख सकते हैं इसी तरीके की होनी चाहिए। और साइलेंट मोड वगैरह पे अगर आपका मोबाइल है तो आप इसे ऑफ़ कर दीजिए। तो यहाँ पे अगर ऑन होता है ये वाला ऑप्शन तो आप इसे ऑफ़ कर दीजिए। इतना करने के बाद फिर भी अगर आपको साउंड की प्रॉब्लम देखने के लिए मिल रही है तो एक बार अपने मोबाइल को रीस्टार्ट कर दीजिए। तो इसके लिए आपको पावर बटन को थोड़ी देर के लिए प्रेस करके रखना है। यहाँ पे एक रीबूट का ऑप्शन देखने के लिए मिल जाएगा, इस पर आपको क्लिक कर देना है और अपने मोबाइल को रीबूट कर देना है। अब जैसे ही आप अपने मोबाइल को रीबूट कर देंगे और जैसे ही आपका मोबाइल ऑन होगा तो आपकी ये प्रॉब्लम फ़िक्स हो जाएगी। अगर इसके बाद भी अगर आपकी ये प्रॉब्लम फ़िक्स नहीं होती है तो आप हार्ड रीसेट भी कर सकते हैं अपने मोबाइल को, फिर आपकी 100% ये वाली जो प्रॉब्लम है वो फिक्स हो जाएगी। तो दोस्तों, आपको डायरेक्टली हार्ड रीसेट नहीं करना है, जो भी मैंने सेटिंग्स बताई हैं, और रिबूट कर लीजिए अपने मोबाइल को, ये प्रॉब्लम आपकी फ़िक्स हो जाएगी। अगर आपकी ज़्यादा ये प्रॉब्लम है, फिक्स ही नहीं हो रही है ये प्रॉब्लम, फिर आप हार्ड रीसेट कर सकते हैं और ये प्रॉब्लम जो है वो आपकी 100% फिक्स हो जाएगी। दोस्तों, अगर वीडियो अच्छी लगती है तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। मिलते हैं ऐसी न्यू लेटेस्ट वीडियो के साथ।